हेलो फ्रेंड्स, आज हम रिव्यू करेंगे फिक्स कॉफ डीएक्स सिरप की। फ्रेंड्स, फिक्स कॉफ डीएक्स सिरप किन किन समस्याओं में यूजेस किया जाता है, इसका डोसेस क्या होता है, इसका प्राइस क्या होता है और इसका साइड इफेक्ट्स क्या होता है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिल जाएगा। जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये तो देख रही है फिक्स कॉफ डीएक्स सिरप। इस सिरप को एमकेआर फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, इसका एमआरपी है लगभग 120 रुपया। फ्रेंड्स, इस सिरप को किसी भी मेडिकल स्टोर में आसानी से मिल जाएगा आपको, या फिर ऑनलाइन में आसानी से बाय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस सिरप के अंदर डेक्स्ट्रोमेथार्फेन 10 mg दिया गया है और क्लोरोफेनामिन मैलेट 2 mg दिया गया है। फ्रेंड्स, ये सूखा खांसी के लिए दिया जाता है। फ्रेंड्स, आपको ड्राई कॉफ हो गया है, बार बार छींक आती है, एलर्जिक खांसी हो गया है, आंखों से पानी निकल के आता है, गले में इचिंग होने लगता है, छाती में कफ जमा हुआ है और नाक बंद रहता है, कुछ दिन से खांसी है, खांसी कम नहीं रहा है, तो इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको जो खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा कफ सिरप है। फ्रेंड्स, बात करें इसके डोसेस की, 2 चम्मच करके यानी 10 ml करके दिन में 3 बार खाने के बाद लिया जाता है। और बच्चों के दिया जाए तो 5 ml करके दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं। फ्रेंड्स, इस सिरप का कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स है, जैसे कि नाउजिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकता है, लॉस ऑफ एपिटाइट हो सकता है और हेडेक हो सकता है। फ्रेंड्स, इस सिरप को जब भी इस्तेमाल करें, इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लेके ही इस्तेमाल करें। फ्रेंड्स, इस सब को जब भी खरीदने से पहले एक बार इसका एक्सपायरी जरूर देख के ही लें। इस सिरप को बच्चे से दूर रखें। फ्रेंड्स, ये थी छोटी सी जानकारी फिक्स कप डीएक्स सिरप के बारे में। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, टेक केयर।